अक्सर सर्दी जुकाम लग जाने पर छींकें आने लगती हैं, नाक बंद हो जाती है और व्यक्ति मुंह से सांस लेने लगता है। तो उसके लिए एक्यूप्रेशर का ये पॉइंट तुरंत आराम पहुंचाएगा और इसके लिए हम यूज़ करेंगे कलर थेरेपी का। जैसे ही आपको कोल्ड हो या छींकों की वजह से नाक बंद हो जाए तो आप तुरंत इस पॉइंट पर एक ब्लैक डॉट लगा लें। ये पॉइंट हमारा आता है फिंगर के फर्स्ट जॉइंट पर थोड़ा सा ऊपर। यहाँ पर हमने एक ब्लैक डॉट लगाना है और आपको तुरंत ही इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। यूज़ करने में ये पॉइंट जितना आसान है उससे कहीं ज़्यादा इसके इफ़ेक्ट है।